दोस्तों, आज हम लोग ट्रे को जोड़ने वाले हैं क्योंकि ये टूटी हुई है। आज हम लोग अपने इंडियन जुगाड़ से करने वाले हैं। ये देखो टूटी है। हेलो फ्रेंड्स, अभी जो हनी ने बताया आपको, ये ट्रे यहाँ से ब्रेक हो चुकी है और इस ट्रे का मैं अलग अलग तरीके से यूज़ करता था। इसमें ज्वारा बोते थे हम लोग और ज्वारा को फिर 7 दिन में वो बड़ा होके काट के उसका जूस लेते थे। और इसके अलावा इस ट्रे का यूज़ दूसरे कामों में भी कर सकते हैं अपन, जैसे आपके लहसुन वगैरह रखना, प्याज रखना, है ना। अब ये यहाँ से क्रैक हो गई है, तो अब इसका इंडियन जुगाड़ से अपन इसको वापस जोड़ने की कोशिश करेंगे। उसके लिए अपने को क्या चाहिए, देखिए मैंने बॉस कंपनी का ये ख़रीदा हुआ है पूरा सेट, तो ये आपको मैं सब्सक्रिप्शन बता दूंगा, वहाँ से आप इसको ख़रीद सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसका डिटेल दे दूंगा, वहाँ से भी आप ख़रीद सकते हो। बहुत अच्छी मशीन है और लाइफ टाइम वन टाइम इन्वेस्टमेंट है और लाइफ टाइम आपको ये काम आने वाली चीज़ है। इसको खोल के अपन देखते हैं कि इसमें क्या क्या आता है। इसमें ड्रिल मशीन आती है और बॉस कंपनी जानी मानी कंपनी है, नंबर 1 ब्रांड है, ये आपको भी पता है। और इसमें देखो गोज़ ये नापने के लिए आता है, स्क्रू ड्राइवर आते हैं और हथौड़ा आता है। अलग अलग तरह के इंस्ट्रूमेंट है इसके अंदर, जिससे अपन घर में कहीं काम कर सकते हैं। तो अपन सबसे पहले ये वाला निकालते हैं, सबसे छोटा, क्योंकि अपने को छेद करना है। छेद करके अपन वायर से इसको कनेक्ट करेंगे। तो ये सबसे छोटा जो है, नंबर दिखा दो। इसका नंबर है 2 नंबर है, ठीक है। हाँ 2 mm का। ये 3, 4 ये अलग अलग है। ये आयरन और इसके लिए है, ये दीवार में छेद करने के लिए है, ये लोहे में छेद करने के लिए है ना। और इसके छोटा पीस है अगर तो ये भी इसमें लगा सकते हैं अपन। तो ड्रिल मशीन को अपन निकालते हैं। ड्रिल मशीन निकालो। अब इसको अपन जोड़ रहे हैं यहाँ से, ये देखिए यहाँ से इसको अंदर डाला और इसको पूरा अंदर डालना है। उसके बाद इसको टाइट कर देना है। ओके। टाइट करके इसको इस तरह टाइट कर देंगे। ऊपर से कनेक्शन देते हैं। अब अपन इसमें छेद करते हैं। छेद करने के लिए इसके पास रख के तो मशीन को चलाएंगे, तो ये अपन छेद करते हैं। और इन छेदों के अंदर पास में लिखो, ये जो छेद दिख रहा है आपको, मैंने बहुत सारे छेद किए हैं। ऐसा रखा। छेद के बीच में गैप रखना है, जस्ट कॉर्नर पे नहीं करना है ना। ये दोनों का गैप रखना है और हाथ को दूर रखना है। पूरे अपनी सेफ्टी रख के उसके पास करना है काम। तो ये एक बार मैं चेक कर लेता हूँ, फिर आपको वीडियो वापस बना के आगे का दिखाऊंगा। हेलो फ्रेंड्स, अब अपन ने छेद कर लिए है। देखो छेद करने का तरीका मैं आपको बताता हूँ। जस्ट थोड़ा सा गैप देके अपन को छेद करना है और छेद जो किया है वो इस तरह टोटल करना है ऊपर तक। ये वाला छेद देखिए यहाँ तक भी करना है और इसके बाजू में से पहले आप निशान भी लगा सकते हो पेंसिल से, या पेन से। जहाँ तक ये क्रैक हो रही है वहाँ तक अपने को निशान लगा लेना है, ये देखिए। और ये लास्ट में जहाँ एंड हो रहा है वहाँ तक भी छेद करना है, ठीक है। ये छेद आप मशीन से भी कर सकते हो। अगर मशीन नहीं है तो कोई अपन कील लेके और कील को गर्म करके भी आप कर सकते हो छेद, है ना। तो इससे छेद हो जाएंगे। अब अपन एक वायर लेंगे और एक कटर लेंगे और ये वायर को कटर को लगा के इसके थ्रू एक एक छेद के अंदर मिक्स करते हुए जाएंगे और पूरा इसको अच्छे से अपन बंद करेंगे। उसके बाद इसको मैं आपको वापस इसका बताता हूँ आगे। ये वीडियो अपन जो डालते हैं ना वायर, ये वायर आपको पूरा पहले नाप लेना है कि यहाँ से यहाँ तक कितना वायर लगना है, और उस वायर को डबल कर लेंगे अपन। डबल करने के बाद भी अपने को एक्स्ट्रा छोड़ना है। एक्स्ट्रा छोड़ने के लिए अपन क्या करेंगे, इतना वायर एक्स्ट्रा छोड़ देंगे, क्योंकि जिस शेप में अपन अंदर डालने वाले हैं उसमें एक्स्ट्रा वायर की अपने को ज़रूरत पड़ेगी। तो इतना वायर अपन ने लिया और इस वायर को अपन कट कर देंगे, ठीक है। ये कट कर दें। अब ये वायर लगने वाला है यहाँ पे। अब जो लगने का तरीका ना लगाने का, वो क्या है दोस्तों, कि अपन इसको जैसे शूज़ में लगाते हैं ना लेस, इस तरह हम डबल कर लेंगे ऐसा, है ना। और दूसरे हिस्से को अपन दूसरे हिस्से में से ये वाले छेद में से डालेंगे,
ये तरीका आप ध्यान से देख लेना, क्योंकि ये तरीका अपनाओगे तो शायद ज़्यादा अच्छा रहेगा। दूसरा तरीका भी आपके अनुसार खुद का दिमाग लड़ा के कर सकते हो, क्योंकि ये तो इंडियन जुगाड़ देखो, है ना, अपना दिमाग और अपना तरीका। ये इस तरह देखा, है ना, इस तरह हुआ। अभी जैसे शूज़ रेक लगाते हैं अपन, है ना, एक दूसरे के अंदर अपोजिट में लगाते हैं, ये हुआ। दूसरे वाला वायर को अपन ने अपोजिट में डाल दिया इस तरह, ये था। अच्छा, अंदर से आपको ऐसा दिखेगा, और इसको लेवल पे लेकर आएंगे खींच के, इसको दबा लेंगे ऐसा, ठीक है। ये काम करने में आपको मज़ा भी आएगा, और आपका जो इन्वेस्टमेंट है, ट्रे लेके आए हो, वरना ये ट्रे को क्या है, अधिकतर लोग फेंक देते हैं बाद में, जैसे ही टूट गया उसके बाद फेंक दिया। अपने को फेंकना नहीं है दोस्तों, पैसा बहुत मेहनत से कमाया जाता है, एक एक पैसे का अपने को यूज़ करना है ना। तो ये अपन करने वाले हैं, और इस तरह अपन ने इसके छेद में से डालना है। छेद की दूरी ज़्यादा नहीं रखनी है, इसको खींच खींच के एकदम टाइट कर लेंगे। अभी आप चाहो तो छेद को बीच में से छोड़ भी सकते हो, अगर आपके पास वायर कम पड़ रहा है तो चलेगा। लेकिन इस तरह करना है जुगाड़ कि ये एक दूसरे के टच हो जाए। दो जो इसकी लेयर है ना, ये दोनों लेयर ऐसे टच होनी चाहिए, तो ये पहले जैसा दिखना चाहिए, है ना। ये देखो बिल्कुल हो गया ना, देखो हो रहा है ना, एकदम टच हो गया, ठीक है। कई लोग इसको गर्म करके भी करते हैं, लेकिन उसमें वो गर्म करने में क्या पिघल ज़्यादा जाता है, तो पिघल जाता है तो फिर वो काम का नहीं रहता प्लास्टिक, और कई बार गलती हो जाती है। तो ये जो तरीका ना वो बेस्ट है। दूसरे जुगाड़ भी होते हैं कहीं, ऐसा नहीं है, लेकिन अपना जुगाड़ तो अपना है। इंडियन जुगाड़ है, इंडियन जुगाड़ है, इंडियन माइंड वर्ल्ड में बेस्ट माइंड होता है। ये अमेरिका वगैरह तो फालतू है। अमेरिका फालतू नहीं बेटा, अमेरिका भी हाँ, अमेरिका डेवलप कंट्री है ना। और लेकिन जो इंडियन जुगाड़ होता है उसकी तो बात कुछ और होती है। वो लोग हमारे से भी सीखते हैं, हम उनसे सीखते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं इस दुनिया में, है ना। कई लोग जापानी से सीखते हैं, सीखने का होता है, सीखने में छोटा बड़ा कुछ भी नहीं होता है ना। चीज़ें कहीं से भी सीख सकते हो आप। और ये स्पेशल बच्चों के लिए चैनल है, बच्चे ये काम करेंगे तो उनको अलग ही मज़ा आएगा। ये क्रिएटिविटी वाला काम है, क्रिएटिविटी उनकी बढ़ेगी, और जब आपके बच्चों की क्रिएटिविटी बढ़ेगी तो आप खुश होगे। आज आप खुश होगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करोगे, सब्सक्राइब करोगे तो हम खुश होंगे। तो ये तो एक दूसरे को मदद करना है, और अपन चैनल में जो बताते हैं ना वो ऐसी ही चीज़ बताते हैं। लास्ट वीडियो जो मैंने बताया था आपको, जिसमें अपने VIP शूट केस जो था वो ख़राब हो गया था, उसका लॉक ख़राब हो गया था, तो उसको लॉक को ठीक करने का तरीका बताया था। वो वीडियो भी आप जाके देखना, बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है। उस वीडियो में जो बताया मैंने, उससे बहुत लोगों को फ़ायदा हुआ है ना। ठीक है, अभी ये देखो आप ऐसा दबा दबा के इसको लेवल पे लेके आना अपने को। ये शुरू में हो जाए तो शुरू में करना है, ध्यान रख के करना है, ताकि लास्ट में अपने को प्रॉब्लम नहीं आए। ठीक है, पानी तो निकलेगा इसमें से, पानी निकालने का अगर पानी को रोकना है तो फिर वो भी जुगाड़ कर देंगे, लेकिन अपने को क्या इसमें मिट्टी लगानी है तो थोड़ा बहुत पानी भी निकलेगा, चलेगा। ये देखो नीचे से तो एकदम इतना बढ़िया हुआ है कि जैसे नया जैसा लग रहा है, यहाँ से एकदम मालूम नहीं पड़ रहा है। और इधर अपन ने एक एक बीच में मैंने छेद छोड़ दिए आप लोगों को बताने के लिए कि ज़रूरी नहीं है एवरी छेद में अपन डालें, है ना। तो बीच बीच में एक छेद भी छोड़ा है ऐसा। ठीक है बेटा, वो तो ऐसा किया। अभी ध्यान रखना, अभी जो छेद है ये अपने को अब कोई सा भी छेद नहीं छोड़ना है, क्योंकि ये जो जगह है ना, ये वाला कॉर्नर, ये अपना अच्छे से इसमें फिट होना चाहिए, और ये तभी फिट होगा जब अपन प्रॉपरली इसको करेंगे। मैंने जो छेद किया वो देखो आप, एकदम जिस जगह पे ज़रूरत है उतना ही छेद करने का, कोई भी छेद अपने को छोड़ना नहीं है। वीडियो बड़ा है थोड़ा सा, लेकिन पूरा देखो, अच्छे से समझो, फिर अपने बच्चों से करवाओ ये काम, तो उनको और मज़ा आएगा। ये छेद में से भी आधे छेद हनीन किए हैं, इसके अलावा मैंने बाकी छेद मैंने किए, तो इसको मज़ा आया ना तेरे को? हाँ। तो ये हो गया अपना, इसको अपन को लेना पड़ेगा पीछे से, है ना। तो इस छेद में से डाल के ले लेता हूँ पीछे से, क्योंकि नीचे से। ओके, एक काम करते हैं,
इसको वापस निकालकर इसको नीचे ले जाके अपन इसको बांधेंगे, लास्ट में टाई करेंगे, है ना। तो ये क्या है, ये थोड़ा ऊपर होगा। हाँ इसको वापस इधर से निकालता हूँ। ये देखो यहाँ से, ये तो सब देखो क्रिएटिविटी अपने आप आ जाती है जब आप काम करते हो ना। हाँ तो ये चीज़ तो आ जाती है, कौन कौन से छेद में से लेना है। हाँ अपने को समझ में आया, ये किया। अब देखिए अंदर दिखा, ये इस तरह आ गया। इसको अपन लेके गए नीचे और इसको ले जाएंगे इसमें से नीचे। हाँ ठीक है। हाँ बना दिया है इसको, और ये लास्ट देखिए इसको अपन एक दूसरे से खींच के पहले इसको दबाएंगे ऐसा करके, हाँ क्रॉस में कर देंगे। क्रॉस में करने के बाद इन वायर्स को यहीं पे फंसा देंगे इसमें दूसरे वाला, ऐसा। ये दिखेगा कि पीछे से नीचे वाले हिस्से में रहेगा, इसको भी ऐसा कर देंगे। हाँ और इस वायर को यहीं पे घुसा के छोड़ देंगे। ठीक है, ये जुगाड़ हो गया दोस्तों, एक एकदम अच्छे से फिट हो गया, है ना। ओके चलो आप लोग भी ये करके देखना। अगर कोई दूसरा प्लास्टिक का डिब्बा है तो उसको भी कर सकते हो आप, तरीके अलग अलग है। अपना दिमाग लड़ाओ और क्रिएटिविटी को डेवलप करो। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।